दोस्तों हमारे कारपेंटर भाई ने फ्रेम्स को मार्किंग करके कटिंग करता है, चोरसा लगाता है, ग्राइंडर से फिनिशिंग करता है और कुल्हाड़ी को हैंडल में डालता है। लकड़ी की फार को टाइट करके कुल्हाड़ी को सेट कर देता है। तो आप देख सकते हैं हैंडल कितना ही सुंदर लग रहा है। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।